जो है उनको बिग शॉट आउट। जोमेटो वाले ने ये काम शुरू कर दिया। क्या कर रहा है ये? अच्छा दीदी पैसे लेने के लिए आया है। ये गेट क्यों बंद करना है? ये गेट क्यों बंद हुआ यार? मैं तो कुछ समझा नहीं। मैं तो बहुत सही बच्चा हूँ यार। मेरे कुछ मम्मी ने समझ होगा ये जोमेटो के चक्कर में क्या चल रहा है। सो हे गाइस व्हाट्स अप, आई होप आप सभी लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे और आप सभी का स्वागत है मेरे न्यू वीडियो के अंदर। और मैं हूँ आपका प्यारा सा इनोसेंट सा आसिफ। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो बिना किसी देरी के। मनी इज एवरीथिंग फॉर कहते हैं ना एकदम हार्ड। ओके मतलब रुके ना एकदम मतलब सही कह रहे। कैसे बताओ तो तुम टाइट बंदा अच्छी मेरी तरह, मतलब कि अगर पकड़े तो दबा दे। हम कुछ नहीं कर जाएंगे, इतना मत फिसलो। ये बंदी जो है ये स्क्रिप्टेड वीडियो बनाती है। इसकी मैं काफ़ी सारी वीडियोस देख चुका हूँ। आपको ये नहीं कहेगा मैं ठरकी हूँ, आती हैं तो मुझे देखना पड़ जाता है, तो मैं देख चुका हूँ। ओके सो ये स्क्रिप्टेड है। आगे देखते हैं। तो बुरी बोलते हैं सर की वीडियो। क्या हुआ? बैंड बज गई बेटा, हार गए। नहीं हिम्मत रखो, हो सकता है चीजें। इंडिया की बैटिंग चल रही है और पाकिस्तान की बॉलिंग है। जब देखो अगर नहीं हुए तो बेटा इनके 100 होते ही निकल लो सब पैसा। क्या बात कर रहे हो आप? इतना अश्लील नहीं दिखाना था। Good, and you? ओह I'm doing फ्लोरिडा। great. Where you from? Florida. Florida. And is your name Why? Casey? And are you my boss? Why? Cause you just gave me a raise. My मेरे वालों के खिलाफ क्योंकि अभी हमने वीडियो बनाई नहीं। तू समझा नहीं। शादी करने आई हैं। तो हम दोनों आज शादी करने आए हैं घर से भाग के, और मुझे फर्क नहीं पड़ता कि लोग क्या सोचेंगे और फिर क्या बोलेंगे, बट हम दोनों एक मैं दूसरे खड़ा से नहीं हो बहुत पाऊंगा, ज़्यादा इसमें क्या प्यार करूं? करते इसमें यार मैं हैं। ये तो हम दोनों ने सोचा कि हम दोनों शादी कर लेते फर्क नहीं हैं पड़ता। और हमें कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई कुछ भी सोचे। और मुझे पता है हम दोनों का कम एज है, पर तभी भी प्यार के आगे कुछ भी एज वेज नहीं देखा जाता। आखिरकार एक दिन ना एक दिन उनको भी स्वीकार करना ही पड़ेगा हम दोनों के प्यार को, राइट? तो अभी हम दोनों एक दूसरे को बरमाला पहनाएंगे, उसके बाद मुझे सिंदूर लगाएगा, उसके बाद हो जाएगा शादी। शादी होगी गाइस। गुड यार, सही में गुड यार। गुड यार, जबरदस्त यार। और नहीं यार, खुशी से आंसू ने। गाइस जुकाम इसलिए यार मैं बोल नहीं रहा गाइस। अध्यक्ष बनना क्या है। करना है? बजरंग दल के अध्यक्ष बनना है। काय हो? हाँ क्या है? और बजरंग दल के अध्यक्ष बनना है, देश को संभालना है। देश को संभालना है, खुद को संभाल ली। हाँ आईब्रो काट के चल रहे हैं। क्या आपको अच्छा लग रहा है? शेडिंग करना है क्या? शेडिंग करना है क्या हमसे? रिस्पेक्ट कर रही थी यार तुम तो यार। रिपोर्टर की बातें नहीं करेगी। बड़े लोग ऐसा करते हैं। तू करेगा लड़कीबाजी, तू करेगा लड़कीबाजी, तू करेगा लड़कीबाजी काबिल। हाँ मुझसे पूछते हैं ना लोग कि आप सोशल मीडिया पे ऐसा क्या करते हो कि लोग आपको फॉलो करते हैं। बस मैं यही कहूँगी कि जिस मतलब लोगों को ना खुशी तो लोगों को बहुत खुशी कम बहुत कम मिलती मिलती है। इसलिए दीदी अपना कच्चा बादाम दिखाकर वो कंटेंट वाले दीदी ने तो लोग खुशी देती हैं, वो खुशी बांटती हैं। ठीक है तो देखते हैं आगे है ना कि सबकी लाइफ में खुशी कम है। खुशियाँ बहुत कम है। अगर वो हमारी 15 ठीक या है। 20 सेकंड की रील देख के एक उनके स्माइल आती फेस है। पे स्माइल आती है ना, बहुत तो बड़ी वो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। और मैं वो अपने आप को बहुत ब्लेस्ड फील करती हूँ कि अगर मेरी वीडियो देखकर कोई हंसता है ना। सो दीदी तो ये मत मेरा करिए आप वीडियो देख के कोई हंसता तो आप पोम वीडियो बनाना मतलब शुरू कर दोगे। लाइक उसको देख के लोग बहुत ज़्यादा हंसते हैं, खुश होते हैं। तो ऐसा तो नहीं कि हर कोई बंदा के पोम वीडियो बनाने लगेगा या कोई हर बंदा प्ले बॉय बन जाएगा। तो ऐसा कंटेंट नहीं बनाएगा। इस खुशी का क्या फ़ायदा है? वो खुशी अब्बू देख ले तो अब्बू हमारा फ़ोन छीन रहे हैं यार। ऐसी खुशी नहीं चाहिए गाइस हमें। एम पूरा हम हो आगे गया। देखते हैं। अच्छा तूने किया ये क्यों किया? दीदी के फॉलोअर्स हमारे नहीं, दीदी के फॉलोअर्स। अपने सीनियर से बात करने की रिस्पेक्ट नहीं है। नाम क्या है? जी लगाइए। सॉरी जी, वरुण जी। नहीं एक्चुअली जी ना लगाइए, थोड़ी एल्डर वाली फीलिंग आती है। आपका जो मेरा मन है प्यार से बुला लीजिए। ओके वरुण भैया
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. Emotional, damn it. But don't need opinions, so don't दीदी waste my फैल time. गई यार। सुनाओ। आसपास एक रूम का जुगाड़ हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, लेकिन क्यों? क्यों मतलब? हम तुम्हारे साथ इतनी रात को सिर्फ बियर पीने थोड़ी आए। तू समझा? समझ रहा हूँ मैं कुछ तो वही लग रहा है मुझको शायद। समझो ना। मनु, हमें लगता है तुम्हें बियर थोड़ी ज्यादा ही चढ़ गई है, तो उसी का फायदा उठा। यार कितनी औसम है यार। हम लाइक भगवान पार्टी लेगा, पिज्जा खाएगा, पिज्जा मैं मंगा रहा। करो ना गूगल सर्च। रूम नियर मी फॉर 2-3 आवर्स। कम है? ठीक है, 4-5 घंटे कर लो, नो प्रॉब्लम। ये तैरना भाई बहुत हार्ड है, बहुत हार्ड। अबे इतना नहीं लगाना था यार। फाइनल विन की खुशी में 5000 नंबरों का कंपटीशन हुआ है जी सर। 126 नंबर चुने थे, जिसमें आपका नंबर भाग्यशाली है। आपका नंबर 25 लाख का विनर बना। ये पैसा बैंक अकाउंट में मिलेगा। फेक है, मुझे मालूम है साला, ये फेक वीडियो करते हैं। लॉटरी के बारे में चर्चाबाजी, शोर शराबा नहीं करना है, सावधान होकर काम करवाना है। ये भगवान ने बंदा आपको फर्स्ट बहुत में बड़ा आ चांस जाएगा दिया, यार ये। केबीसी के विनर बने हैं जी। अभी आप ऐसे करें बेटा, अकाउंट नंबर, कॉपी का फोटो, देखा, आधार कार्ड ये का मांग फोटो, रहे ये हैं। मुझे आप व्हाट्सएप पर ये भेजें, फंसा भेजकर कैसे? कॉल करें। कितना देर टाइम लगेगा में भेजें? जी सर, जितना आपकी माँ चोदने में लगेगा। Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just भाई keep ये बंदा खेल गया, मुझे लगा दे देगा, लेकिन खिला डाला ना। बढ़िया था। जी, ये कितना मस्त फोटो है। ये डरा हुआ बच्चा कौन है? अरे ये जेठी है। पापा, आप इतने डरे हुए क्यों हैं? फोटो बापू जी ने खींचा है। बापू साले तो अकेले मित्र कुत्ता बनाता हूँ मैं। क्या कर रहे हैं प्रदीप? काम करते हैं कहाँ? भट्टा में। भाटा में। अच्छा, यहाँ पर खाना मिलता है आप लोग को? खाना अच्छे से मिलता है? पीने के लिए पानी यहाँ पर है, चापाकल वगैरह? टॉयलेट का मतलब जानते हो क्या होता है? क्लास। टॉयलेट का मतलब क्लास होता है? स्कूल होता है। मैं कुछ नहीं करता। शादी ब्याह करना ना तो पूछना कि सिलाई जानती है कि नहीं, कढ़ाई जानती है कि नहीं, खाना बनाना जानती हो कि नहीं। ये तुम्हारा परम सिद्ध अधिकार है। जानती हो तो ठीक है, नहीं तो हम ब्याह के बाद 6 महीना टाइम देंगे, एंगेजमेंट के बाद 6 महीना में सीख लेना। और नहीं सीखेगी ना तो एंगेजमेंट के बाद शादी का डेट बढ़ा देंगे। हद है, एक बटन टूट जाएगा तो दर्जी के पास जाएंगे, खाना खाने का मन करा के रेस्टोरेंट में जाएंगे। हद है भैया। पॉइंट है यार गाइस, पॉइंट है, ये पॉइंट है। Strangest sounds recorded in the ocean. ओके, सो ये सुना रही है कि जो जानवर जो रहते हैं, जो भी समुद्र में, मेरी जान भाई ये भी उसी के अंदर रहता है, हैं? और जस्टिन बीबर जो लिस्ट के एक बहुत अच्छे गायक हैं, उनको शायद 1 या 2 प्लेटिनम प्लग अवार्ड मिले, हमें 5 मिले गाने पे। यानी एशिया के हम फर्स्ट हैं कि एट द स्पॉट हम गा सकते हैं, बिना साज के, बिना सुर के। आप जो बोलेंगे हमारे ख्याल में, अगर हमारे वाला वो चीज है तो हम झट से गा देंगे। लल्लू पंजुआ दे असी चांसे विच आउणा नहीं, जिसे रब दे नाल दी यार असी बटाउणा नहीं। साडा कोई रब न करिए रब होर वे। हाँ, सो आई होप गाइस आप सभी को याली मीम्स भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, अपना प्यारा सा अच्छा सा कमेंट करें, और हम मिलते हैं न्यू वीडियो में। जब तक के लिए बहुत सारा अपना ख्याल रखें।